अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करते हैं कि आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह पाक के करम से हम भी सब ठीक ठाक हैं। आप जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह पाक आपको बीमारियों से महफूज रखें। इसी दुआ के साथ अपने नए व्लॉग का आगाज़ करते हैं। आज अम्मी बना रही थी आलू गोश्त और फिर तबीयत मेरी ठीक नहीं थी, जिसकी वजह से कल व्लॉग अम्मी ने खुद ही बनाया था और आज फिर बना रही थी अम्मी आलू गोश्त और आपके साथ शेयर करते हैं आलू गोश्त की रेसिपी। और अम्मी से भी दुआ सलाम कर लेते हैं। अम्मी जी से भी दुआ सलाम कर लेते हैं। दुआ सलाम कर लो अम्मी जी। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ मेरे बहन भाई ठीक ठाक होंगे। ते असी हुण आलू गोश्त बनाने लगे हाँ। अभी चाय पी थी? ना चाय पीती है, बर्तन धोने वाले मैं। बाहर का भी मौसम दिखा देते, शाम का टाइम होने वाला है, 5 बजने वाले। गोश्त किधर है? कोई करे जे चुकता ही ना और क्या कर लिया मैं तो चला पानी ना ले सकती। आई दूध भी आधा किलो ले आया। आई दूध थोड़ा है। राती भी चाय बनाई कर है। नहीं हो अबे तो पूरा है ना, आज थोड़ा जगह बच्चे काट दो। आ जाओ, हो कबूतर। कबूतर देखने हैं ना? अबे नहीं, कबूतर देखे? आ जाओ। अबे ने कबूतर रखे हुए हैं, जोड़ी रखी हुई है कबूतरों की। नाया नाबिया भी कबूतरों को देखने आई थी। चलो आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, नाबिया आ जाओ। नाबिया और अभी लोग देख रहे हैं मैच, हम भी आए रहते हैं। कितने खिलाड़ी आउट? अभी 325 हो गया। अल्लाह, पाकिस्तान का कोई हाल नहीं है, पाकिस्तान कभी नहीं जीतेगा। इतना ज़्यादा टारगेट दे दिए। अनाबे पुत्र पर हो मान इतना सर्दी है। नाबिया भी दादों के साथ खाना बनवाती है नाबिया। ओए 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 इधर आ जाओ। छाड़ बैठो। किले और दुत्ते ये छाड़ पानी दे। में किले दुत्ते छाड़ दी है।
देखो मम्मा क्या कर रही है, या मम्मा को देखो, जल्दी जाओ जाओ, पकड़ो पकड़ो कबूतरों को, पकड़ो, पकड़ लो कबूतरों को। जी बोल, अब नाबिया कहती है उठा लो मुझे, आपको उठा लूँ, और वीडियो बना लेते हैं ना। प्याज ब्राउन हो गए, अब इसमें चिकन डाल देंगे। असी में गोश्त पाना क्या करेंगे जो जी नाबिया, हमारे वैसे है ना टाइम भी ने ना मैं पढ़ बच्चे नले टोकरी मेरी ज़्यादा मिर्ची आगे, मिर्ची ज़्यादा हो गई। एक आधी चम्मच पाई पाई तक नहीं ऐसे ये करके बस कौड़ियाँ हैं ये कौड़ियाँ ताक ताक के मैं उन्हें टमाटर लाई आनी तो पानी खड़ा है, मैं वेपर मान ला के तो पानी ला देना है थोड़ा जा, भून लेना है किन्ने लाना पानी लाया भी है तो तां मेरे मर्चां कटनियां पै गई सट दो, टमाटर तो बाद ही सट लगे बच्चे का खोलते नहीं हैं निकाल के आ दो। जो ना भुजना पानी लगा खला थोड़ा ना खला बिल्कुल भुज गया ये छोड़ी खला और अब आलू पानी लगे
आलू बैंगन। आलू बैंगन, हाँ। सालन तैयार हो रहा है। बिल्कुल हो गया। पानी लाने लगी तैयार हो गई तो सालन बन गया। अभी थोड़ा पता नहीं आटा गूंद दिया अम्मी ने। आटा बोली आज कपड़े धोए थे, मशीन लगाई थी। शाम हो गए, मगरिब का टाइम हो गया। अम्मी कपड़े उतार रही हैं। गीले होंगे, गीले होंगे। सूख गया। कंबल सही फैलाया ही कौन आने, सूखे ही कौन। कंबल सही फैलाया ही कौन आने, सूखे। मन उनकी कौन कल ना गए और कल ना ले गए। मगरिब होगी, अब नमाज़ पढ़ते हैं और आपको दिखाते हैं सालन बन के तैयार हो गए। अनाबिया देखिए नीचे चारपाई के नीचे बैठी हुई है। सालन बन के तैयार हो गए। सालन तैयार है। अंदर ला के उठ गए हैं कबूतर। वादा हो तो रात वो दरवाजा बंद कर छोड़ा पहले। मान क्यों खा रहा हूँ तेरा तो ठीक हो खाओ ना नहीं। हैं? हांडी साड़ी बिल्कुल तैयार है। सालन बन के तैयार हो गए। उम्मीद है कि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें। ओके जी, अल्लाह हाफ़िज़।